फिर आगे नए व्लॉग में आज चल लेंगे। इसका टायर बदलवाओगे दोनों, अगला और पछला, थोड़ी या इंजन में आवाज आवा है, इसका काम करवाऊँगे, पूरी रेडी करवाऊँगे। अगला टूर किसका है? अगला भाई केदारनाथ का टूर बांध दिया है, यह भी भाई नहीं कटवा दी भाई वशियर में। चलो वशी ठीक है भाई, आगे मिल लेंगे गनौर जाके। भी आ लिए दुकान पर, देखो किक होगा इसमें। पूरा है वाटर बोले ये बोल के करना है, ये बोले ये तो कट जाएगा। आगे बोले आगे नहीं तो कट जाएगी ना, पकड़ ये ही ना पकड़ूं ले करती नहीं पैर खलवा लिया दोनों गंजे हो रहे। देख इसमें तो भाई कौन है की दाम है? एक के देख रहा है, के गिरा था भाई बोल कौन सी का आयो आया भूसा भी मार दे भाई यो भूसा का इंजन है, इंजन का आया भूसा का आयो, आया भूसा का भाई हाँ किसी ने करवानी R15 आया भूसा। हाँ ये हाँ ये पढ़नी है यार, ये खुल रहा आधा घंटा हो लिया खुलन में नहीं भाई। साल पुडे टायर बदलवाना मेरे बासी और बासी ठीक है बासी। पैदल पैदल चल रहे हैं, शर्मा है ना इनको, वो लोगों मत लिए पैदल पैदल चल रहे हैं हम। मंगवा दिए टायर, लेना लग रहा है क्यों बासी ले है ना ये ईसा मंगवा दिया भाई एक टायर। ये 100 नंबर है, 110 मंगवाया है ईसा TVS का। अगला पतला गलवा हाँ भाई भाई आ गया ये 110 नंबर। इसमें कर लिया ठीक हो गया बस ये बता दे कमी पेशी हो तो कुछ भाई होगा ना से पूरा इंजन होगा पहले ना बताई पूरा होगा खोल के मैनू कह लगा उल्टा ही बंद कर दो, कहीं उल्टा बंद ना हुआ ले तू जितने नहीं बंद हो जाए मेरे नाम लेकर ले भाई पूरा इंजन होगा इसका। इसके द्वार ले गए ना पाड़म पूड़म ना आराम तक काम करवा। उसका बता देने सेलेब को नंबर है खोल दे न काम 35 होना चाहिए क्या कालती। अरे बोलते ले पर मुँह करके सोम हो जा भाई बांधी मोटर के भाई नशा में हो रहा हूँ मैं, दे रहा था ना महंगे नशे करूँ मैं करवाऊंगे किसी दंतरे हैं। कैंपा ले ली भाई, कैंपा बना वो नहीं चल रहा, शरीर नहीं चल रहा है बस कभी की मन में भी 3-4 पी लिए हैं। चल रहा हूँ गाँव में मिल रहा है भाई भाई आ लिए गाँव में एक और कैंपा ले ली। क्या अपनी रानी इसने भी तैयार करवाऊँगा थोड़े दिन में, इसे नहीं को दाऊँगे केदारनाथ की बात। ट्राई लिया फिर बताऊँगा किसी की हुई है की रिपोर्ट हो गई भाई। जो मोटा टायर गलवा है अगले में पतला ही गलवा दिया।
दो दाग रेडी हो रही है की दाग करिए है क्या है मोटा बल्लू बैठा दे ऊपर लखा क्या कर दिया यू गूगल बैठा दिया ये तो अच्छा रहा हाँ भाई बात है इतना जब 5 बंदेगा तो ना ना इसका नहीं बांधते दूसरी हवा है धुंध चेक करो भाई 7 बज रहे हैं 7 बजे देख लो कितनी धुंध पड़ने लगी कुछ नहीं दिख रहा ये आपका पास शीशा हल रहा साफ हो जाए जिधर धुंध आ जाए आ जाए धुंध